हाँ जी दोस्तों, अब हम फिट करने वाले हैं मेन टापा। ठीक है, पहले आपने अच्छे से गरारियाँ बिठा लेनी है। ठीक है, बिठाने के बाद फिट कर लेना। आपने वेट बिठा लेना अच्छे से। बिठाने के बाद जनाब घुमा के आपने चेक कर लेना। ठीक है, गरारियाँ देख लेनी है, ईजी है बिल्कुल। ठीक है, तो आपने बिल्कुल देख लेना। ठीक है, उसके बाद आपने चेन लगाना है। चेन लगाने के बाद जनाब आपने डावलें लगा देनी है। डावलें लगा के उसके बाद जनाब आपने टापा ऊपर लगा देना। ठीक है, टापा आराम से लगा के जनाब इसको पूरे प्रॉपर तरीके के साथ जो दोनों साइडों को देख के जनाब लगा के ऊपर हल्की सी सेट करानी, बैठ जाएगा टापा। ठीक है, इसको उल्टा के जनाब आपने पेच लगा लेनी है। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।